Good morning, children. Today our next chapter is chapter number 8, winds, storms and cyclones. Now what is the meaning of winds? Winds मतलब हवा, storm मतलब तूफान and cyclones मतलब चक्रवात. जब wind हवा बहुत तेज चलती है तो तूफान आता है और तूफान जो है वो अपने साथ में सबको उड़ा कर ले जाता है, चाहे फिर वो पानी हो, चाहे फिर वो कोई भी वस्तु हो. तो तूफान के आने से जो चक्रवात आता है समुद्र में उसे हम साइक्लोन्स कहते हैं. इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट विंड्स, स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स. लेट अस सॉल्व द वर्कशीट. क्वेश्चन नंबर 1. फाइंड द मिसिंग वर्ड इन द ब्लैंक स्पेसेस इन द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको जो मिसिंग वर्ड्स हैं, जो इन शब्द जो गायब हैं यहाँ से, उनको यहाँ पर भरना है इस स्टेटमेंट में. विंड इज़ डैश एयर. विंड हवा एक कैसी एयर है. विंड इज़ मूविंग एयर, वो बहती हुई है. विंड्स आर जनरेटेड ड्यू टू डैश हीटिंग ऑन द अर्थ. हवा कैसे बनती है. विंड्स आर जनरेटेड ड्यू टू अनइवन. अनइवन मतलब कि उथल पुथल जिसे हम कहेंगे, या ऊपर नीचे. uneven heating on the earth. Near the earth's surface dash air rises up whereas dash air comes down. अर्थ सरफेस पर, भूतल पर, डैश एयर वार्म एयर नीचे से ऊपर की तरफ उठती है और जबकि ठंडी हवा कूलर एयर ऊपर से नीचे की तरफ आती है. एयर मूव्स फ्रॉम अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर. हवा हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर एरिया या रीजन में बहती है या मूव करती है. क्वेश्चन नंबर 2. सजेस्ट 2 मेथड्स टू फाइंड आउट विंड डायरेक्शन एट अ गिवन प्लेस. 2 ऐसे मेथड्स बताइए जिससे हम एक ही जगह पर विंड के, हवा की गति को माप सकते हैं या पहचान सकते हैं. The following methods can be used to get the directions of wind. पहला है, take some fine and lighter sand in your hand and slowly slip it off. Movement of dust particles in a particular direction will give the direction of wind flowing. अपने हाथों में बहुत ही हल्की रेत और बहुत ही बारीक रेत लीजिए और उसे धीरे धीरे छोड़िए. जिस तरह वो रेत गिरेगी, हवा की जो गति है या बहाव है वो उसी तरफ होती है. फ्लाई अ काइट. एक पतंग उड़ाइए. इन द डायरेक्शन द काइट फ्लाइज शैल बी विंड डायरेक्शन. जिस हवा में पतंग उड़ेगी वही हवा की दिशा होती है. टेक बिट ऑफ पेपर्स ऑन योर पाम. अपने हाथों में कुछ पेपर के या कागज़ के टुकड़े लीजिए. द पीसेस विल फ्लाई इन द डायरेक्शन ऑफ विंड इज ब्लोइंग. जिस दिशा में पेपर के पीसेस उड़ेंगे वही हवा का डायरेक्शन होता है. यूज़ एनीमोमीटर और विंड वेन. एनीमोमीटर इज़ द डिवाइस विच इज़ यूज्ड टू फाइंड आउट द स्पीड एंड डायरेक्शन ऑफ द विंड. ये वो डिवाइस होता है, उपकरण होता है जो कि हवा की गति को फाइंड आउट करने के लिए यूज़ किया जाता है, या विंड वेन भी हम यूज़ कर सकते हैं. Question number 3. State 2 experiences that made you think that air exerts pressure other than those given in the text. 2 ऐसे experiences बताइए, आपके अनुभव बताइए जो ये आपको सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि एयर में भी प्रेशर होता है. We can experience air pressure in our daily activities. Tree leaves and branches flutter due to pressure exerted by air in the form of wind. जब हवा बहुत तेज़ चलती है तो पेड़ों के पत्ते और उसके जो ब्रांचेस होते हैं या उसके जो तने होते हैं हल्के वाले, वो बहुत तेज़ हवा में इधर उधर डोलते हैं या मूव करते हैं. इससे हमें पता चलता है कि हवा में भी प्रेशर होता है. इट इज़ डिफ़िकल्ट टू राइड अ बाइसिकल अगेंस्ट द विंड. ये बहुत मुश्किल होता है साइकिल चलाना जिस गति में से हवा आ रही है, बहुत तेज हवा आ रही है. बट इट इज़ मच ईजियर इन द डायरेक्शन ऑफ द विंड. क्वेश्चन नंबर 4.
यू वॉन्ट टू बाय अ हाउस, आप एक घर खरीदना चाहते हैं। वुड यू लाइक टू बाय अ हाउस हैविंग विंडोज़ बट नो वेंटिलेटर्स, क्या आप एक ऐसा घर खरीदेंगे जिसमें खिड़कियां तो हैं बट उसमें एक भी वेंटिलेटर्स नहीं है। वेंटिलेटर्स जो होती हैं जिन्हें हम घर के छत के जस्ट नीचे बनाते हैं। एक्सप्लेन योर आंसर। स्मोक फ्रॉम किचन, किचन से निकलने वाला धुआं, एंड वार्म एयर, जो गर्म हवा होती है, बीइंग लाइटर राइजेस अप, हल्की होने के कारण ऊपर की तरफ जाती है। इफ़ देयर इज़ नो आउटलेट लाइक वेंटिलेटर्स, अगर घर में कोई भी वेंटिलेटर नहीं होगा तो इट विल बी डिफ़िकल्ट टू एस्केप फॉर वार्म एयर, तो गर्म हवा बाहर नहीं निकलेगी, एंड विल हीट अप द रूम एंड कुड कॉज सफोकेशन एंड डिस्कम्फर्ट, और जिसके कारण पूरा कमरा जो है वो गर्म हो जाएगा और हमें सफोकेशन फील होगा। सफोकेशन का मतलब होता है घबराहट होगी और हम डिस्कम्फर्ट फील करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5, एक्सप्लेन वाई होल्स आर मेड इन हैंगिंग बैनर्स एंड होर्डिंग्स, ये बताइए कि क्यों होल्स बनाए जाते हैं बैनर्स में और होर्डिंग्स में। बैनर्स वो होते हैं जो कागज़ के बने हुए होते हैं और होर्डिंग्स वो होते हैं जो बोर्ड्स में लगे हुए होते हैं। एयर एक्सर्ट प्रेशर इन ऑल डायरेक्शन, हवा हर दिशा में प्रेशर रिलीज़ करती है या प्रेशर बनाती है। अगर बैनर्स और होर्डिंग्स में होल्स नहीं होंगे तो प्रेशर, एयर के कारण जो प्रेशर बनेगा वो उन्हें फाड़ सकती है और उन्हें गिरा सकती है। इसीलिए होल्स क्या करते हैं, उनमें से एयर पास होती है और ये एयर प्रेशर को कम करने का काम भी करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, हाउ विल यू हेल्प योर नेबर्स इन केस ऑफ साइक्लोन अप्रोचेस योर विलेज और टाउन। इन केस ऑफ साइक्लोन्स अप्रोचेस योर विलेज और टाउन, आप किस तरीके से अपने पड़ोसियों की मदद करेंगे अगर आपके आसपास में साइक्लोन आया है तो। ऑन अप्रोचिंग ऑफ द साइक्लोन वी शुड डू द फॉलोइंग, help our neighbors and friends in shifting their important household goods, cattle and vehicles to safer places. हम उन्हें मदद करेंगे कि वो अपनी चीज़ों को एक सुरक्षित जगह पर ले जाकर। Then we will communicate with government agencies like police, fire brigade, medical centers and other emergency service points as per requirements, और हम उन सभी इमरजेंसी सर्विसेज को, सरकारी इमरजेंसी सर्विसेज को उसके साथ में कम्युनिकेट करेंगे, उनके साथ में अपना कम्युनिकेशन बनाकर रखेंगे, जैसे कि पुलिस है, फायर ब्रिगेड है, मेडिकल सेंटर्स हैं और बाकी सभी इमरजेंसी सर्विसेज जिस तरीके से ज़रूरत होगी उसके आधार पर। वी शुड स्टोर वाटर फॉर सेफ ड्रिंकिंग, हम पानी को बचा कर रखेंगे, स्टोर करके रखेंगे ताकि अगर जब भी हमें पानी पीने की ज़रूरत पड़े तो हमारे पास एक स्वच्छ और साफ़ पानी हो। वी शुड अवॉइड ड्राइविंग रोड्स नियर बाई फ्लड हिट एरियाज़, हम उस जगह पर उस जगह पर ड्राइविंग करने नहीं जाएंगे जहाँ पर जो एरिया में सबसे ज़्यादा बाढ़ आई हुई है, फ्लड हिटेड एरिया है जो। Question number 7, what plannings is required in advance to deal with the situation created by a cyclone? चक्रवात से बचने के लिए हम किस तरीके से की तैयारियां पहले से कर सकते हैं। सेल्फ हेल्प इज़ द बेस्ट हेल्प, अपने आप को खुद से हेल्प करना, खुद की जो मदद होती है वो सबसे अच्छी मदद होती है। Therefore it is better to plan in advance and be ready with defense against any approaching cyclone. कभी भी किसी भी चक्रवात आने से पहले ही हमें उसका सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। प्लानिंग रिक्वायर्ड इन एडवांस टू डील विद साइक्लोन हिट सिचुएशंस आर, ऐसी कौन कौन सी तैयारियां हैं जो हम पहले से कर सकते हैं। कीप एन एमरजेंसी किट एट होम, हमें हमेशा हमारे साथ में एक एमरजेंसी किट रखनी चाहिए। स्टोर इनफ फूड इन वाटर प्रूफ बैग्स, बहुत सारा खाना स्टोर करके रखना चाहिए। स्टोर सेफ ड्रिंकिंग वाटर, पानी को भी स्टोर करके रखना चाहिए। कीप फोन नंबर्स ऑफ एमरजेंसी सर्विसेज लाइक पुलिस, हॉस्पिटल, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स रेडी,
हमेशा सभी ज़रूरतमंद लोगों के नंबर्स जिनकी हमें ज़रूरत पड़ सकती है, उन सभी के फ़ोन नंबर्स हमारे पास होने चाहिए। मेक नेसेसरी अरेंजमेंट्स टू शिफ्ट द एसेंशियल हाउस होल्ड्स गुड्स, डोमेस्टिक एनिमल्स एंड व्हीकल्स एक्सेट्रा टू सेफर प्लेसेस। हमें अरेंजमेंट्स पहले से ही बना के रख लेना चाहिए कि कभी अगर चक्रवात आता है तो हमें किस तरीके से अपनी चीज़ों को लेकर वहाँ पर सुरक्षित स्थान पर शिफ्ट होना है। Question number 8 is which one of the following place is unlikely to be affected by a cyclone? इंडिया का कौन सा पार्ट है जो कि साइक्लोन से अफेक्टेड नहीं होता है? ऑप्शंस आर चेन्नई, बेंगलुरु, मैंगलोर, अमृतसर, पुरी। आंसर इज अमृतसर। और क्यों नहीं इफेक्ट होता है? क्योंकि चेन्नई, मैंगलोर, पुरी इन सभी के पास में समुद्र है, सीज हैं, और लेकिन अमृतसर के पास में ओशन नहीं है, सी नहीं है, इसलिए ये अफेक्टेड नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द स्टेटमेंट्स गिवन बिलो इज करेक्ट? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है, सत्य है? इन विंटर द विंड्स फ्लोज फ्रॉम द लैंड टू द ओशन। ठंड में हवा भू से ओशन की तरफ बहती है या धरती से ओशन की तरफ बहती है। समर में विंड्स लैंड टूवर्ड्स द ओशन। हवा की जो बहाव होता है वो धरती से ओशन की तरफ होता है। A cyclone is formed by a very high pressure system with very high speed winds revolving around it. एक चक्रवात जब आता है तो बहुत ही हाई प्रेशर के साथ में आता है और अपने साथ में बहुत तेज हवा को घुमाते हुए लेकर आता है। द कोस्ट लाइन ऑफ इंडिया इज़ नॉट वनरेबल टू साइक्लोन्स। जो कोस्ट लाइन है इंडिया की, जो तटीय क्षेत्र है भारत देश के, ये साइक्लोन्स के लिए नहीं है। आंसर है इन विंटर द विंड्स फ्लोज फ्रॉम द लैंड टू द ओशन। ठंड की सीज़न में हवा जो है वो धरती से ओशन की तरफ या समुद्र की तरफ बहती है।